हेलो फ्रेंड, मैं गणेश और आप देख रहे हो जी टेक्निकल। फ्रेंड, पिछली वीडियो में हमने 2 रूम हाउस वायरिंग डायग्राम के बारे में बताया था। इस वीडियो में हम 3 रूम हाउस वायरिंग डायग्राम के बारे में बताएंगे। तो फ्रेंड चलो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि 3 रूम पे हम वायरिंग कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।